मध्य प्रदेश में लगातार हो रही बारिश से कई जिलों के हालात खराब हैं। कहीं पुल के ऊपर से पानी है, बड़ी बड़ी इमारतें पानी में डूब गई हैं, जिन्हें देखकर आप भी अंदाजा लगा सकते हैं कि कोई बाढ़ की चपेट में आ जाए तो उसका क्या हश्र होगा। हम बात कर रहे हैं बड़वानी जिले के सेंधवा क्षेत्र की, जहां पर तोरी नदी पर एक बड़ा बांध बना हुआ है और इस बीच हुई जोरदार बारिश के कारण पूरा क्षेत्र बाढ़ की चपेट में है। पिछले कई दिनों से ज्यादा बारिश की वजह से यहां बना स्कूल भवन डूब गया। बड़ी बात तो ये है कि पिछले 2 वर्षों से हर वर्ष ऐसे ही बारिश हो रही है और हर बार ये स्कूल का भवन पानी में डूब जाता है, जो कि यहाँ पढ़ रहे छात्र छात्राओं के लिए चिंता का विषय है। ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं, ये कांग्रेस के विधायक ग्यारसी लाल रावत के पैतृक गांव की हैं, जहां तोरी नदी पर बांध बन जाने से उस बांध के किनारे बना ये स्कूल भवन डूबने के कगार पर आ पहुंचा है, जिसके चलते 1ली से 8वीं तक की कक्षाएं स्कूल के 2 अतिरिक्त और जर्जर भवन में लग रही हैं, जिसकी छत टपकती है और फर्श भी गीली रहती है। सिर्फ 2 कमरों में बच्चे बैठकर पढ़ने को मजबूर हैं, लेकिन इसके बाद भी अधिकारी आराम से सो रहे हैं और पिछले 15 दिनों से यहाँ कोई बड़ा अधिकारी सुध लेने तक नहीं आया है। इतने में ही आप हैरान मत होइए, आपको बता दें कि इसका मुआवजा भी 3 साल तक दिया जा चुका है, लेकिन इसके बावजूद भी अब तक नई बिल्डिंग नहीं बनाई गई है, जिसके कारण हर साल ऐसी समस्याएं आती हैं और शिक्षकों सहित छात्र छात्राओं को भी इससे रूबरू होना पड़ता है। क्या नाम आपका? मदाराम कन्या सर। कौन से स्कूल में पढ़ाते हो? सर PSMS नवाड़खलिया हुआ है। ये स्कूल भवन कब से डूबा हुआ है? सर अभी 10-15 दिन हो गए। इससे पहले स्कूल कहाँ लगती थी? इससे पहले भवन में यही लगती थी। फिर अब कहाँ ले गए स्कूल को? सर अतिरिक्त भवन है हमारे पास जो पुराने हैं, इमरजेंसी व्यवस्था वहाँ की गई है। कितने कमरे हैं वहाँ पे, कितने बच्चे पढ़ रहे हैं? वहाँ तो सर अभी 2 कमरे हैं, 1 से 8 क्लास वहीं चला रहे, एडजस्टमेंट कर रहे। बहुत दिक्कत आती होगी? समस्या आती है, पुराने भवन है, जंजर भवन है। कब से ये इस तरह डूबते आ रहा है? सर ये 2-3 वर्ष हो चुके हैं। 2 वर्ष से पानी भरा हुआ है। क्यों डूब रहा है ये? सर ये टेमरिया तोरी नदी है, ये हिंगवा में एक टेमरिया पिला में एक तालाब का निर्माण हुआ, वहाँ से जल स्तर यहाँ तक का सर्वे के अनुसार किया गया था और बांध निर्माण ने सूचित कर दिया था कि आप इस क्षेत्र में डूब प्रभावित क्षेत्र में आ रहे हैं और इस अंतर्गत यहाँ जो मुआवजा भी आवंटित कर दिया गया था। उसकी सूची मैंने पंचायत माध्यम से मैंने देखा था इस चीज़ को। फिर भी भवन नहीं बना मुआवजा देने के बाद भी? नहीं बना सर, 2-3 साल हो गए, कोई अधिकारी अपने यहाँ तक कोई सूचना। यहाँ पर छत से पानी बहुत टपकता है, फर्शें गीले हो जाती है। पढ़ाई में दिक्कत क्या आती है यहाँ? पढ़ाई में एक साथ बच्चे आते तो यहाँ बैठ नहीं पाते हैं। वहीं स्कूल की इस अव्यवस्था को लेकर जब हमने सेंधवा के BEO से संपर्क साधना चाहा तो उन्होंने कहा कि मुआवजा मिलने के बाद भवन नहीं बना है, इसके संबंध में वरिष्ठ कार्यालय से जानकारी लूंगा। मुझे आपके द्वारा संज्ञान में लाया गया है कि हिंगवा में जो डूब क्षेत्र वाला स्कूल है उसका मैंने BRC से तलाश किया गया है। उसका एक्चुअल में जो डूब क्षेत्र से जो मुआवजा है वो वरिष्ठ कार्यालय को मिल चुका है। निर्माण क्यों नहीं हुआ उसके लिए मैं वरिष्ठ कार्यालय से पत्र व्यवहार करके उसकी जानकारी लेता हूँ। हाँ सर, जो कक्षाएँ हैं अतिरिक्त कक्षा में 2 कक्षा में 1 से लेकर 8 कक्षाएँ चल रही हैं, इसके लिए क्या व्यवस्था की जाए? उसके लिए हम आसपास के स्कूल में या आसपास कोई व्यवस्था होगी अतिरिक्त कक्ष में उनके क्लासेस लगाने की कोशिश करते हैं और मैं BRC को और जन शिक्षक को इसमें निर्देश देता हूँ कि ये व्यवस्था शीघ्र करें। प्रशासन और बड़े अधिकारियों की उदासीनता मध्य प्रदेश के सतना जिले में भी देखी जा सकती है, जहां पर भारी बारिश तो नहीं हुई, लेकिन जितनी भी हुई उतने में ही प्रशासनिक अमले की पोल खुल गई। अब आप खुद ही देख सकते हैं कि हल्की बारिश में ही सड़कें पानी से लबालब हैं, जिसका सबसे बड़ा कारण नालियों पर अतिक्रमण होना बताया जा रहा है। नालियों पर अतिक्रमण कर मकान बना लेने से तमाम नालियां जाम हैं, जिसके कारण जलभराव की स्थिति पैदा हो रही है, लेकिन प्रशासनिक अमले को इसकी सुध ही नहीं है। वहीं मध्य प्रदेश के आगरमालवा के बड़ौद में भी बीती रात से लगातार हो रही भीषण बारिश के कारण नदी नाले उफान पर हैं, जिसके बाद कई सड़कें बंद हो गई हैं। बता दें कि भारी बारिश के चलते मध्य प्रदेश के कई जिले बाढ़ की चपेट में हैं। पंजाब केसरी टीवी के लिए बड़वानी से संदीप कुशवाहा, सतना से रविशंकर पाठक और आगरमालवा से फहीमुद्दीन कुरैशी की रिपोर्ट।